وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزال. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. بسم الله الرحمن الرحيم. پچھلے سبق میں، پچھلے درس میں ہم نے صفحہ نمبر 57، صفحہ نمبر 57 تک پڑھ لیا تھا، 57. اب اس کے بعد والا اس درس میں جو بچا ہے وہ پڑھ لیتے ہیں، اس کے پھر نیا درس شروع کرتے ہیں. 58 پر جو سبق ہے آج کا وہ ہے ازف، یعنی کمبائن، ملاؤ. ازف یعنی ملاؤ، اضافتن کے معنی ملانا، اضافہ کرنا، جوڑنا. ازف یہ امر ہے، امپریٹیو، یعنی ملاؤ. الاسماء الاتیتا، آنے والے اسما کو، آنے والے ناؤن کو ملاؤ. الی المتکلمی والمخاطبی والغائبی والغائبتی، آنے والے اسما کو متکلم سے ملاؤ، مخاطب سے ملاؤ، غائب سے ملاؤ. یعنی جو ضمیریں ہیں، ضمیروں کو ہم نے پڑھا ہے، ان ضمیروں کے ساتھ میں ان کو ملانا ہے. جو اسما نیچے آ رہے ہیں ان اسما کو غائب کی ضمیر، حاضر کی ضمیر اور متکلم کی ضمیر کے ساتھ میں ملانا ہے. فرسٹ پرسن، سیکنڈ پرسن اور تھرڈ پرسن کی ضمیروں کے ساتھ میں ان کو ملانا ہے. کما ہوا موضح فی المثالی، جیسا کہ وہ واضح کیا گیا ہے مثال میں. مثال کیا ہے؟ قلم، یہ ایک اسم ہے، اس کو ملایا گیا ہے ھذا قلمی، یا یہاں پر متکلم کا صیغہ ہے. قلم کو ملایا گیا متکلم کے صیغے سے، ہو گیا ھذا قلمی. اس کے بعد ملایا گیا ہے حاضر کے صیغے سے، ھذا قلمک. پھر اس کے بعد ہے ھذا قلمہ، پھر اس کے بعد ھذا قلمک. ایسے ہی نیچے جتنے بھی اسماء آ رہے ہیں ان اسماء کو ہمیں ضمیروں کے ساتھ میں ملانا ہے. اب ضمیروں کے ساتھ میں ملائیں گے ہم تو یہ اسم بنے گا مضاف، بعد والا اسم بنے گا مضاف الیہ. جس اسم کو ملایا جائے کسی سے اس کو بولتے ہیں مضاف، اور جس کی طرف ملایا جائے اس کو بولتے ہیں مضاف الیہ. تو جو ضمیریں رہیں گی، جن ضمیروں سے ہمیں ملانا ہے، وہ ضمیریں گویا کی رہیں گی مضاف الیہ. اتنی بات سمجھ میں آئی؟ جس اسم کو ملانا ہے وہ اسم ہوگا مضاف، اور جس سے ملانا ہے، جس کی طرف ملانا ہے، وہ ہو جائے گا مضاف الیہ. اتنی بات تو طے ہے. یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ مضاف الیہ ہمیشہ حالت جر میں ہوتا ہے. اس سے یہ بات نکل کر کے آئی کہ جو ضمیریں ہم کو بتائی گئی ہیں ان ضمیروں میں سے ہم کس کی طرف ملا سکتے ہیں؟ ان ضمیروں کی طرف ملا سکتے ہیں جو ضمیریں حالت جر کے لیے ہیں. ضمیریں تو ہوا سے لے کر کے نحنوں تک کے بھی ہیں، ہے نا؟ ضمیریں ہوا سے لے کر کے نحنوں تک کی بھی ضمیریں ہیں، لیکن یہ ضمیریں سبجیکٹیو ہیں. جیسے ہم جانتے ہیں ہی شی، ہے نا، ہی شی، آئی اور وی، یہ ساری ضمیریں آبجیکٹیو نہیں ہیں، پوسیسیو نہیں ہیں، بلکہ کیا ہیں؟ سبجیکٹیو ہیں. تو جن ضمیروں کا جو مقام ہے ان ضمیروں کو اس مقام پر لے کر کے آئیں گے. ناؤن کو ملانا ہے کسی سے تو جس ناؤن کو ملائیں گے وہ بنے گا مضاف، اور جس سے ملائیں گے وہ بنے گا مضاف الیہ. مضاف الیہ ہمیشہ حالت جر میں ہوتا ہے، یہ تو معلوم ہے. اس سے بات پتہ چلی کہ ہم ملانے کے لیے انہی ضمیروں کا انتخاب کریں گے جو ضمیریں حالت جر کے لیے ہوں. ہوا سے لے کر کے نحنوں تک کی ضمیریں یہ حالت رفع کے لیے ہیں،
वा से लेकर के नहनों तक की ज़मीरें हालत रफ़ के लिए हैं। हम कलमुन को मिलाना चाहते हैं हुआ से, तो मिला सकते हैं? कलमुन को हुआ से मिलाना चाहते हैं, नहीं मिला सकते। दोनों का आपस में मिलाप नहीं होगा, क्योंकि कलमुन मुजाफ है, बाद वाला क्या बनेगा? मुजाफ इले। मुजाफ इले जो भी बनेगा, चाहे वो नाउन हो चाहे वो प्रोनाउन हो, उसको रहना है हालत जर में, और हुआ है हालत रफ़ के लिए, सब्जेक्टिव है। बात समझ आ रही है? अब हम किससे मिलाएंगे? हु से लेकर के ना तक की सारी ज़मीरें जो लिखवाई गई हैं, उनमें से किसी से मिला देंगे हम। बात कुछ वाजे हुई कि नहीं? लास्ट वाले सेंटेंस कौन सा? हु से लेकर के ना तक की सारी ज़मीरें, ये हालत नस्ब के लिए हैं और हालत जर के लिए हैं। हुआ से लेकर के नहनों तक, आप पेज खोल लें, जहाँ पीछे लिखवाया गया पेज खोल लें, खोल के देखेंगे तो समझ में आएगा। हुआ से लेकर के नहनों तक की सारी ज़मीरें ये हालत रफ़ के लिए हैं। इनको हम इस्तेमाल करेंगे जहाँ पर भी ये वैसे ही रहने वाली हैं, रफ़ के मकाम पर, यानी ये ज़मीरें सब्जेक्टिव हैं। और वो ज़मीरें जो ऑब्जेक्टिव हैं या पॉसिसिव हैं, उनको लेकर के आएंगे हम, तब दोनों का मिलाप हो सकता है, क्योंकि मुजाफ और बाद वाला मुजाफिले, मुजाफिले हमेशा हालत जर में होता है। इश्काल हो तो पूछ लें। वो मिला कापी में, किसी कापी में है? कोई ढूंढ के निकाला जी? ज़मीरें, ज़मीर बहालत रफ़, ज़मीर बहालत नस और ज़मीर बहालत जर। जैसे ही है, ये हालत रफ़ के लिए है, सब्जेक्टिव है, इसके लिए हालत नस में क्या आएगा? हीम आता है, ऑब्जेक्टिव। और पॉसिसिव के लिए क्या आता है? हिज और हिज आता है, है ना? ऐसे ही हुआ, ये हालत रफ़ के लिए है, हु ये हालत नस्ब के लिए है, हुआ हो गया सब्जेक्टिव और हु हो गया ऑब्जेक्टिव, और फिर हु हो गया पॉसिसिव, यानी हु दोनों के लिए आता है, हालत नस्ब के लिए भी और हालत जर के लिए भी, और हुआ आता है हालत रफ़ के लिए। नहीं मिला? नहीं मिला? नस्ब, नस्ब हालत, हालत रफ़, हालत नस्ब। हुआ से लेकर के नहनों तक की सारी ज़मीरें ये हालत रफ़ के लिए हैं। जहाँ कहीं भी रफ़ के लिए इस्तेमाल करना होगा तो इन्हीं ज़मीरों को हम इस्तेमाल करेंगे। जैसे सब्जेक्ट बनाने के लिए अगर हम ज़मीरें लेकर के आएंगे तो कहाँ से लाएंगे? ही, शी, आई, वी, दे, इन्हीं में से लेकर के आएंगे, ना कि जाएंगे हिम को ढूंढने के लिए, देन को ढूंढने के लिए। उनको नहीं ढूंढेंगे, वो है ही नहीं उसके लिए ख़ास। वो ज़मीरें ऑब्जेक्ट के लिए ख़ास हैं, तो उन ज़मीरों में से हम तलाशेंगे ही नहीं। ऐसे ही हुआ से लेकर के नहनों तक की सारी ज़मीरें ये हालत रफ़ के लिए हैं। जहाँ कहीं भी रफ़ की ज़रूरत है तो इसी हुआ से लेकर के नहनों तक की ज़मीरों में से हम तलाशेंगे, और जब जरूरत पड़ेगी हालत नस्ब की तो हम हु से लेकर के ना तक की ज़मीरों में से तलाशेंगे। जी समझ गए? हु ये हालत नस्ब के लिए है और हालत जर के लिए है, और हुआ हालत रफ़ के लिए है। मैंने मिसाल जो दी इसीलिए इंग्लिश में कि ही ये सब्जेक्टिव है, ये हालत रफ़ में है। हालत नस्ब में क्या है? हिम, वो ऑब्जेक्टिव हो गया, और हालत जर में क्या हो गया? वो हिज हो गया, वो पॉसिसिव हो गया। तो तीनों के लिए तीन कैटेगरी है ना? एक तो तकसीम हुई है कैसे? फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। फर्स्ट पर्सन यानी मुतकल्लिम, बात करने वाला। सेकंड पर्सन यानी हाजिर। थर्ड पर्सन जिसके बारे में बात की जा रही है, गायब। ये तरतीब और ये तकसीम तो हो गई,
اس تقسیم کی آگے پھر حالتوں کے اعتبار سے ہے، سبجیکٹیو، آبجیکٹیو اور پوسیسیو کے اعتبار سے پھر وہاں پر تقسیم ہے۔ ٹھیک ایسے ہی ہوا سے لے کر کے نہانوں تک کی ضمیریں حالت رف کے لیے ہیں، ہو سے لے کر کے نا تک کی ساری ضمیریں حالت نصب کے لیے ہیں، اور پھر ہو سے لے کے نا تک کی ضمیریں حالت جر کے لیے ہیں۔ گویا ہو سے لے کر کے نا تک کی ضمیریں دونوں حالتوں کے لیے ہیں، حالت جر اور حالت نصب۔ چلیے اب ہے کتابن، کتابن کو ہمیں جوڑنا ہے، اس کے آگے ہمیں حاضر کی ضمیر، غائب کی ضمیر اور متکلم کی ضمیر لے کر کے آنی ہے کتابن کے آگے۔ تو کیا لائیں گے ہم؟ ہذا کتابی، یہ ہے میری کتاب ہے۔ اگر ہمیں کہنا ہو یہ ہم سب کی کتاب ہے تو ہم کیا لائیں گے؟ ہذا کتابنا۔ جی، اور یہ یہاں پر جو یا لے کر کے آئے اور جو نا لے کر کے آئے یہ جمع متکلم کی ضمیر ہے لیکن پوسیسیو والی ہے۔ سبجیکٹیو کیا آئے گی؟ انا اور نحنو، انا اور نحنو۔ جیسے آئی ہے، آئی کے بدلے میں کیا لاتے ہیں ہم عربی میں؟ انا۔ اور می کے بدلے میں کیا لاتے ہیں؟ یا۔ اور اس کے بعد پھر مائی کے بدلے میں پھر یا لاتے ہیں، مائی یا مائن ہو تو پھر یا لے کر کے آتے ہیں۔ بس میں آ رہی ہے نا۔ اب اس کے بعد چلتے ہیں دوسرا، ہاں آپ چلیں، ہاں ہاذا قلمی ہو گیا اور ہاذا قلمنا ہو گیا، دونوں ہو گیا۔ اس کے بعد ہاں کتاب کا، جی اس کے بعد جی جی کتابہ کتابہما کتابہن۔ جی بات سمجھ میں آ رہی ہے عادل بھائی؟ بہت بہت گیپ ہو گیا آپ کا۔ جی ہاں کیا پوچھ رہے تھے؟ جی اس کے بعد والا سریرن، ہمیں اصل میں یہ مشق کرنا ہے، یہاں پہ جو تمرین دی گئی ہے مشق کرنے کے لیے کہ اس کو ملاؤ، ملا ملا کے دیکھنا ہے ہم کو۔ ہذا سریری، جی ہذا سریرنا، جی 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 جتنی ضمیریں ہیں ہو سے لے کر کے نا تک کی جتنی ضمیریں ہیں، ضمیر بحالت نصب اور ضمیر بحالت جر، ان ساری ضمیروں کو ساتھ میں اس کو ہم جوڑ سکتے ہیں، شروع سے لے کر کے آخر تک سبوں کے ساتھ میں ہم جوڑ سکتے ہیں۔ جیسے مثال میں دیا ہے نا، قلمی قلم کا دیا ہوا ہے، سریری سریرنا، سریرکا سریرکما، سریرکم سریرک، سریرکے مونس کے لیے واحد مونس حاضر، سریرکے سریرکما سریرکنا، یہ ہوئی بات حاضر کی۔ غائب میں آتے ہیں تو سریرہ سریرہما سریرہم، سریرہا سریرہما سریرہن۔ جی کوئی ہے اس کو پوچھنا ہے کچھ؟ کچھ بھی سمجھ میں نہ آیا ہو تو پوچھ لیں۔ بورڈ پہ لکھ دوں، دیکھیے
देखिए ये फर्स्ट पर्सन मुतकल्लिम, ये सेकंड पर्सन हाजिर, ये थर्ड पर्सन गायब, ये तकसीम हो गई। इस तकसीम के बाद फिर मुज़क्कर मुअन्नस के अतबार से तकसीम है, उसके बाद फिर वाहिद तसनिया जमा के अतबार से तकसीम है। अब हमने यहाँ पर कहा हू, हाँ हमने कहा हु, तो ये हु कौन सी ज़मीर हो गई? ये हु हो गई थर्ड पर्सन की ज़मीर, यानी गायब की ज़मीर हो गई, और गायब में किसकी? वाहिद की और किसकी? मुज़क्कर की। प्रोनाउन बोलते हैं जी, वाहिद मुज़क्कर गायब की ज़मीर क्या है? हु। अब वाहिद मुज़क्कर गायब की ज़मीर हुआ भी हो सकती थी, हुआ ये भी ज़मीर है वाहिद मुज़क्कर गायब, लेकिन ये ऐसे है जैसे ही है, ही हुआ और हु कह दिया हमने तो ये हिम हो गया, है ना? फिर हमने हु कह दिया तो ये हिज हो गया, दोनों हिज, है ना? हुआ जैसे ही, जैसे हमने कहा हिम ऐसे हु, जैसे हमने कहा हिज ऐसे हु। पता चला कि ये हु ये हिम हो गया ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव ये हिज हो गया पॉसेसिव, और ये हो गया सब्जेक्टिव। इसी को हम अरबी में कहते हैं हालत रफ, हालत रफ, हालत नस और हालत जर। इतनी बात समझ आई? अब चूंकि हमें किसी इस्म को मिलाना है, तो ये मैं कई बार रिपीट किया अभी, जिस इस्म को मिलाएंगे वो रहेगा मुजाफ, जिसके साथ मिलाएंगे वो होगा मुजाफ इले, और मुजाफ इले के बारे में ये मुसल्लम बात जानते हैं कि वो हमेशा हालत जर जर में होता है, मुजाफ इले हमेशा हालत जर में होता है। अब यहीं से ये बात निकल करके आई कि हम ज़मीरों में से उन्हीं ज़मीरों को मुज़ाफ इलैह बना सकते हैं जो ज़मीरें हालत जर में हों, ये इसको हम नहीं बना सकते क्योंकि ये ज़मीर हालत रफ में है, ये ज़मीर हालत नस में है, और ये ज़मीर हालत जर में है। पता चला कि जब मुज़ाफ इलैह बनाना है हमें तो इसी ज़मीर को लेना होगा, और इसी ज़मीर को मैं यहाँ आज लिखवा रहा हूँ, इसी को जो ज़मीरें हालत जर में हैं हालत नस में हैं उन्हीं ज़मीरों को मैं लिखवा रहा हूँ, यहाँ लिख भी दें ऊपर। यहाँ पर जो मैं अभी लिखवा रहा हूँ वही ज़मीरें हैं जो हालत नस्ब में हैं और हालत जर में हैं। दूसरा नहीं, अच्छा अच्छा अभी किसी को कोई बात समझ में ना आई हो तो पूछ लें, मैं बता के फिर चलता हूँ आगे। जी अभी भी कोई है जिसको पूछना है? जो मुजाफ इले वो उसको हालत जर में, मुजाफ इले हमेशा हालत जर में होगा, अगर बदल उसको तो बदल नहीं सकते, किसको? मुजाफ इले को, तो उसके बदले दूसरे छोटे ज़मीर को लेके आएंगे उसी के ऊपर। मुजाफ हमेशा हालत जर में होता है, मुजाफ मुजाफ इले हमेशा हालत जर में होता है, और मुजाफ इले बनाने के लिए अगर ज़मीर लाएंगे तो ये ज़मीर बन ही नहीं सकती है क्योंकि ये हालत रफ के लिए ख़ास है, ये ज़मीर ऑब्जेक्ट नहीं बन सकती है क्योंकि ये सब्जेक्ट बनने के लिए ख़ास है, ये ही की ज़मीर ऑब्जेक्ट कभी नहीं बन सकती है क्योंकि ये सब्जेक्ट बनने के लिए ख़ास है।
ऐसे ये हुआ की ज़मीर जो है ये हुआ, ये हालत रफ़ के लिए है। और हालत रफ़ में क्या होता है, फ़ाइल होता है, फेल का फ़ाइल मुब्तदा होता है। तो जब हालत रफ़ में बनाना होगा तो इसमें से लेकर के आएंगे। हालत नसब की ज़रूरत पड़ गई हमें को तो हम यहाँ से लेकर के आए, और हालत जर के लिए इसको यही ज़मीर में आज लिखवा रहा हूँ। यहाँ पर इसके पहले भी लिखवाया था लेकिन आप लोग नहीं पाएंगे। लिख लिए जी, हाँ यह आएगा, चाहे वो मुज़क्कर हो चाहे वो मोनस हो, दोनों के लिए यह आएगा। अगर कोई लड़का बोलता है ये मेरी किताब है तो बोलेगा हाजा किताबी, कोई लड़की बोलती है ये मेरी किताब है तो भी बोलेगी हाजा किताबी। जैसे अना ये दोनों के लिए है ना, अना दोनों के लिए है। ऐसे जैसे आई इस्तेमाल करते हैं मुज़क्कर में दोनों के लिए जी, नहीं जी इस हाँ मुज़ाफ इले ज़मीर भी होगी इसम भी होगी। जैसे हमने कहा अभी हमने कहा किताबी, या हमने कहा किता, हमने कहा किताबुहु, किताब ये इसम हो गया और ये हो गया ज़मीर। हमने कहा किताबुल वलदी, लड़के की किताब, पता चला कि मुज़ाफ इले ज़मीर को भी बना सकते हैं मुज़ाफ इले और इस्म को भी मुज़ाफ इले बना सकते हैं। कौन सा, हाँ हाँ ये हुमा है, ज़मीर हो या फिर नाउन या प्रोनाउन हो वो होगा हालत जर में, मुज़ाफ इले जो भी बनेगा वो कोई भी रहे उसको हमेशा हालत जर में रहना है। यहाँ तक कि कभी वो भी मुज़ाफ बन जाता है तो भी हालत जर ही में रहता है। जैसे मैं कहूँ उसके कलम का रंग, तो यहाँ पर अलग हो गया ना, एक उसका कलम और कलम का रंग, यहाँ पर मुज़ाफ इले मुज़ाफ मुज़ाफ इले फिर मुज़ाफ मुज़ाफ इले, यानी इसमें दो मुज़ाफ हो गए दो मुज़ाफ इले हो गए। तो इस सूरत में भी मुज़ाफ जो बनेगा मुज़ाफ इले भी बनेगा फिर भी हालत जर ही में रहेगा। मुज़ाफ इले जो भी बन रहा है चाहे वो एक दर्जा उसका मुज़ाफ बनने का भी हो और एक दर्जा मुज़ाफ इले बनने का हो तो भी वो हालत जर में होगा जी। एग्जांपल आई जी, फिर जैसे हादा किताबी जी बाया से लिखे की सूरत में वो जबर बन जाता है। हाँ तो अब ये लगा था हादा किताबी ऐसा जी जी कुछ पूछना है इसमें क्या समझ में आ रहा है? अब ऐसे ही हमको अपने नाउन यानी यहाँ पर जो इस्म दिया गया है
उस इस्म को हम मिलाएंगे सबों के साथ में कि शरीर है शरीर, हमने कहा हाजा शरीरुहु, हाजा शरीरुहा, हाजा शरीरुका, हाजा शरीरुके, हाजा शरीर, हाजा शरीरी, हाजा शरीरी, हाजा शरीरुहुमा, हाजा शरीरुहुमा, हाजा शरीरुकुमा, हाजा शरीरुकुमा, हाजा शरीरुना, शरीरुना, है ना। ऐसे ही हाजा शरीरुहुम, हाजा शरीरुहुन्ना, हाजा शरीरुकुम, हाजा शरीरुकुन्ना, हाजा शरीरुना। और तर्जमा, तर्जमा हम इसको देख करके, यानी इसको देख करके और इसको देख करके हम तर्जमा कर सकते हैं। कैसे हमने किया तर्जमा, किसी एक को ले लेते हैं, हमने कहा कुम, कुम को मिलाते हैं, हमने कहा हाजा शरीरुकुम, ये चारपाई है। लेकिन कुम का तर्जमा अभी हमने नहीं किया, कुम का तर्जमा करने चले हम तो हमें देखना होगा कि ये कुम कौन सा सेगा है। तो सबसे पहले हमने देखा कि ये यहाँ आए पहले हाजिर है, है ना। हाजिर से ये बात निकली कि ये यहाँ पर आप या तुम्हारा, ये तर्जमा आएगा, ठीक है। इतना हो गया, आगे चले तो मुज़क्कर है कि मुअन्नस, ये मुज़क्कर है। फिर देखा हमने जमा है, पता चला कि यहाँ पर हम कहेंगे तुम, हाजिर से हमने माना लिया तुम का, जमा का माना लिया हमने तुम सब, मुज़क्कर का मर्द, तुम सब मर्दों की चारपाई है। हाजा शरीरुकुम, ये तुम सब मर्दों की चारपाई है। मर्दों कहने की ज़रूरत नहीं है, हम कह रहे हैं सामने वाला समझ रहा है, तो मर्दों औरतों कहने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे ही हमने कहा हाजा शरीरुहुन्ना, हमने हुन्ना से मिला दिया। हुन्ना यहाँ पर माना निकलेगा गायब का, मुअन्नस का और जमा का। तो हमने कहा हाजा शरीरुहुन्ना, ये गायब से माना आया उनका, उनका उन, ये उन सब औरतों, उन सब औरतों, जमा है तो सब हो गया और ये मुअन्नस है तो औरतें। अब इस औरतों को भी कहने की ज़रूरत नहीं है, सामने वाला का समझ रहा हो तो हम कहेंगे हाजा शरीरुहुन्ना, ये उन सब औरतों की चारपाई है। अब जितने भी यहाँ पर मिसालें दी गई हैं, जितने अस्मा हैं, इन अस्मा को हम इन सबों के साथ में मिला सकते हैं। इसके बरखिलाफ़ जो मैंने बताया कि हुआ से लेकर के नाहनों तक की ज़मीरें, ये हुआ से लेकर के नाहनों तक की ज़मीरें, ये ज़मीरें ज़मीर बहालत रफ़ हैं, हालत रफ़ के लिए, यानी ये सारी ज़मीरें सब्जेक्टिव हैं, वो हालत जर के लिए और हालत नसब के लिए इस्तेमाल नहीं होती हैं। जैसे मैंने बताया कि ही ये बनाया गया है सब्जेक्ट बनने के लिए, ये ऑब्जेक्ट कभी नहीं बनेगा, ऐसे ये हुआ है ये मुज़ाफ़िले कभी नहीं बनेगा, ऑब्जेक्ट यानी मफ़ूल भी कभी नहीं बनेगा।